यह कि खूबसूरत के पीछे छिपे हैं अनगिनत राज। इस एपिंग फॉरेस्ट में छिपे हैं लगभग 500-700 किलोमीटर में फैला हुआ यह जंगल इतना मनमोहक और इतना आकर्षक, उतना ही खतरों से भरा हुआ भी। ऊंचे ऊंचे पर्वतों से गिरा यह जंगल अपने भीतर रहस्यमय कहानी और खूंखार जानवरों को समेटे है। यहाँ के घने अंधकार में ना जाने कितने भयानक जानवर है जो कभी भी आपको चौंका सकते हैं। सिर्फ यही नहीं, यहाँ पर कई अनोखे और दुर्लभ पेड़ पौधे भी मौजूद हैं। क्या आप यहाँ पर जाना पसंद करते हैं? तो कमेंट करें।